अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमें अपनी टेक्स्ट बुक की पोएम नंबर 7 को पढ़ना है। आप अपनी बुक जो टेक्स्ट बुक है आपकी अपने सामने रखिए और देखिए कि ये जो पोएम है एन इवनिंग वेट विद रेन, एन इवनिंग वेट विद रेन, इट हैज़ बीन रिटन बाय वेदपाल दीप। वेदपाल दीप जो है एक डोगरी लैंग्वेज का जानने वाला है, डोगरी लैंग्वेज एक डोगरा है। तो उसने एक्चुअली ये पोएम जो है उसने डोगरी लैंग्वेज में लिखी है एंड लेटर ऑन इट वाज ट्रांसलेटेड इनटू इंग्लिश। एंड in this poem, An Evening Wet with Rain, the poet reproduces the atmosphere of an evening that was wet with rain. ये शायर जो है वेदपाल दीप एक शाम के माहौल की तस्वीर कशी करता है। इस पोएम में वेदपाल दीप एक शाम के माहौल की तस्वीर कशी करता है जबकि बारिश की वजह से हर चीज़ गीली हो चुकी है। द पोइट वॉज वॉकिंग थ्रू ए लेन, एवरीथिंग वॉज वेट विद रेन। शायर जो है एक तंग गली में चला जा रहा था, उसका दिल उदासी और नाउमीदी से भरा हुआ था। द पोइट वॉज इन ए सैड एंड डिप्रेसिड मूड। He had lost all hope in the evening of his life. पोइट अपनी जिंदगी की शाम होने पर वो सभी उम्मीदें छोड़ चुका था। वो नहीं जानता था कि उसे बारिश में रुक जाना चाहिए या चलते रहना चाहिए। He did not know whether he should stop walking or keep going in the rain and wafting with the wind. Water was seeping through his shoes. He was feeling heavy in his eyes. उसके जूतों में से पानी टपक टपक कर बाहर आ रहा था। उसे अपनी आंखों में भारीपन महसूस हो रहा था। It could be due to sleep or fear. All around there was perfect silence. हर तरफ से जो है खामोशी छाई हुई थी। Memories of childhood begin to flood in poet's mind. उस वक़्त उसे वो वक़्त याद आने लगा जब वो जो है उसको शायर के मन में उसके दिल में अपने बचपन की यादें आने लगी। शायर को इस वक़्त अपनी बचपन की यादें आने लगी। He is reminded of the time when he used to stand in the courtyard listening to the sound of cymbals. But now those are things of the past. उस शायर को क्या है, उसको याद पड़ गया, उसे वो वक़्त याद आने लगा जब वो अपने आंगन में खड़ा हुआ करता था और दूर से आती हुई करताल की आवाज़ें सुना करता था। लेकिन अब वो बीते वक़्त की बातें हो गई हैं, अब वो गुजरा हुआ है। उसको याद करने से अब कोई फ़ायदा नहीं है। What is past can never be recalled. Now the only thing the poet can hope for is sleep in the lap of night, that is death. The poet sees the light of an earthen lamp in a wayside modest inn, but the poet is no hurry to reach there and seek shelter. He now knows that his days are numbered. So he has left himself to his fate. शायर को सड़क के किनारे बनी हुई मामूली सी सराय में एक मिट्टी के दिए की रोशनी दिखाई देती है, लेकिन शायर को वहां पहुंचने और पनाह लेने में कोई जल्दी नहीं है। वो जानता है कि उसके दिन गिने जा चुके हैं, इसलिए वो खुद
को अपनी किस्मत के हवाले कर देता है। दिस वॉज द ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ दिस पोइम। डियर स्टूडेंट्स, इस पोइम को अपने जहन में रखना है, इसको याद रखना है। अब हम इसकी जो हैं कुछ लाइन्स आज पढ़ेंगे। आज के इस वीडियो क्लास में, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम इस पोइम, जो हमारी पोइम आज है, एन इवनिंग वेट विद रेन, एंड विच हैज़ बीन रिटन बाय वेदपाल दीप, and today we will read only 5 lines of this poem, and we will try to learn the explanation of these lines. आप अपनी किताब पर देखिए, अपनी बुक पर देखिए। An evening wet with rain, as I walk through the lane. An evening wet with rain, as I walk through the lane. The heart beckons the hands to hold them with love. The heart beckons the hands to hold them with love. The mind also knows subtle signals of the breeze. The mind also knows subtle signals of the breeze. Should I stand on the ground or waft with the wind? Should I stand on the ground or waft with the wind? फिर से मैं ये लाइन्स दोहराता हूँ। An evening wet with rain, as I walk through the lane. The heart beckons the hands to hold them with love. The mind also knows subtle signals of the breeze. Should I stand on the ground or waft with the wind? These are the five lines of this poem, starting 5 lines. Dear students, in these lines, the poet Vedpal Deep says that it is an evening that is wet with rain. हम जानते हैं शाम के वक्त की बात हो रही है और गीलापन है बारिश की वजह से। ये एक ऐसी शाम है जिसमें बारिश की वजह से हर चीज़ गीली हो चुकी है। जब हम देखते, जब बारिश बरसती है, जब बारिश होती है, तो हम देखते हैं हर कोई चीज़ जो बाहर होता है गीला पड़ता है। इसी तरह से शायर ने देखा कि शाम का वक्त है, रेन हो रही, बारिश हो रही है और हर चीज़ गीली पड़ी है। द पॉइट इज़ वॉकिंग थ्रू ए लेन, शायर एक गली में चला जा रहा है। ही हैज़ सम कंपेनियन विद हिम, उसके साथ एक दूसरा कोई साथी भी है, उसके साथ और कोई भी चल रहा है, कोई साथी उसके साथ है। His heart wants his companion to hold his hands with love. उसका दिल चाहता है कि उसका साथी प्यार से उसका हाथ पकड़ ले। शायर चाहता है, पोएट चाहता है कि प्यार से कोई मेरे हाथ को पकड़ ले, थामे, मेरी मदद करे। Both the poet's heart and his mind have grown weak. दोनों चीज़ें, पोएट शायर का दिल और दिमाग दोनों ही कमज़ोर हो चुके हैं। यानी इट मीन्स ये ओल्ड एजड है, शायर जो है ओल्ड एजड है। शायर का दिल और दिमाग दोनों ही कमज़ोर हो चुके हैं। His mind knows that only a gentle breeze is blowing and won't do him much harm. उसका दिल जानता है कि सिर्फ एक हल्की सी हवा ही चल रही है जो इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी। हम जानते हैं कभी कभी बारिश के साथ हवाएं भी होती हैं, कभी हल्की हवा होती है, कभी तेज़ हवा होती है। तो इस वक्त भी थोड़ी हल्की सी हवा चल रही है और शायर का मन जानता है कि सिर्फ एक हल्की सी हवा ही चल रही है जो इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी। एंड दिस इज, हाँ, तो his mind knows that only a gentle breeze is blowing and won't do him much harm, so he can't decide whether he should stop walking or keep going wafting with the wind. अब जो है शायर इसलिए वो फैसला नहीं कर पाता कि उसे चलना बंद कर देना चाहिए या चलते रहना चाहिए। अब वो यही मशवरा अपने आप से कर रहा है कि मुझे इस बारिश में या तो बैठना चाहिए, या तो अपने जो है अपने आप को रोक लेना चाहिए, या तो मुझे ये
आगे जाना चाहिए अपने सफ़र को, अपने मुझे चलना जो है बंद या तो बंद कर देना चाहिए या चलते रहना चाहिए हवा के साथ साथ हिचकोली खाते हुए। यानी कभी कभी हम देखते हैं कि हवा जब आंधी चलती है या हवा जब चलती है तो अपने साथ जो है बहुत सी चीज़ों को उठा कर ले जाती हैं, फिर पहले एक जगह से दूसरी जगह उठाती है, फिर वहाँ से वहाँ, उसको वाफ्ट कहते हैं। तो वाफ्ट मीन डियर स्टूडेंट्स इन दीज 5 लाइन्स जब आप गौर से सुनेंगे, गौर से देखेंगे, इसकी एक्सप्लेनेशन को सुनेंगे जब तो इसको इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपको ये पोइम जो है आपको ज़बानी याद रहेगी कि हमने आज की इस पोइम में एन इवनिंग वेट विद रेन जो है, जो शायर ने ये जो वेदपाल दीप ने लिखी है, इसमें हमने क्या पढ़ा, शायर क्या कह रहा है। ये शाम की बारिश, शाम का वक़्त है, बारिश हो रही है तो सब चीज़ें जो हैं गीली पड़ गई हैं। इसने क्या कहा, अगर हम अंडरस्टैंड करके पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ये हमारे जहन में बिल्कुल ये पोइम रहेगी, ताकि कल एग्ज़ाम में जो भी क्वेश्चन इसका आएगा हम बिल्कुल अपने तरीके से इसका जवाब दे सकते हैं। आप जानते हैं डियर स्टूडेंट्स, कल ही एक रिज़ल्ट निकला, हमारी रियासत, हमारा जो कश्मीर जो प्रोविज़न है, कश्मीर जो है, इससे बहुत से स्टूडेंट्स ने जो है एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम पास किया। इसलिए ये एग्ज़ाम जो हैं, बड़े बड़े एग्ज़ाम तभी आप फेस कर सकते हैं जब आप हर किताब के एक एक लाइन को अंडरस्टैंड करके पढ़ेंगे। जो मैं बार बार कह रहा हूँ आप बच्चों से कि अंडरस्टैंड करके पढ़ो, अंडरस्टैंड करके पढ़ो। वो मत लगाओ बस याद करने की रट जो हम लगा रहे हैं, गोटिफिकेशन कर रहे हैं। नहीं, हमने आज सिर्फ 5 लाइन्स पढ़ी, इन 5 लाइनों को अंडरस्टैंड करो। इन 5 लाइन्स में देखो कि पोएट ने क्या कहा, तो क्या हमने पढ़ा इन 5 लाइन्स में। तो यहाँ पर फिर से मैं कह रहा हूँ कि it is an evening that is wet with rain, the poet is walking through a lane, he has some companion with him, his heart wants his companion to hold his hand with love. Both the poet's heart and his mind have grown weak. His mind knows that only a gentle breeze is blowing and won't do him much harm, so he can't decide whether he should stop walking or keep going, wafting with the wind. तो डियर स्टूडेंट्स, here are some words. उम्मीद है कि आप इनकी मीनिंग जो है लिखेंगे और याद रखेंगे। वॉफ्ट एक वर्ड है, WAFT, वॉफ्ट। वॉफ्ट को हम इंग्लिश में फ्लो भी कह सकते हैं, FLOW, फ्लो, हल्का, हवा का हल्का सा झोंका, या हम कहेंगे हिचकोली ले लेना, हिचकोली ले लेना। तो दूसरा वर्ड जो यहाँ पर है सीप, सीप जो है सिपिंग, सिपिंग मीन्स फ्लोइंग स्लोली, फ्लोइंग स्लोली। तो यहाँ पर बीकन एक वर्ड है, आस्क या और वी कैन से कॉल। तो यहाँ पर कुछ और बाकी सब जो हैं सटल वर्ड जो हैं ये आपको मालूम है, बहुत दफ़ा आपने पढ़ा है। तो इट इज़ SUBTLE, या इसको सब्टल नहीं, इसको सटल पढ़ेंगे तो इट मीन्स नॉट वेरी नोटिसेबल और वी कैन से ऑर्डिनरी। तो डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बच्चियाँ जो हैं इस पोइम को अंडरस्टैंड करके पढ़ेंगे। आज हमने इसकी 5 लाइन और इसका इंट्रोडक्शन पढ़ा, तो कल की वीडियो लेक्चर में हम इंशाल्लाह इसके आगे पढ़ेंगे। और जो है साथ साथ में मैं आप व्हाट्सएप के ज़रिए पिछली पोइम और इसके भी साथ साथ में क्वेश्चंस भेजूँगा, उनको पेन डाउन करते रहना, उनको अपनी कॉपी को अच्छी तरह से मेंटेन करते रहना। वस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह। थैंक्स।